आज मैंने घर पे एक ऐसी चीज बनाई जिसको पी के मेरी खांसी बिल्कुल सही हो गई। तो आपको तो पता ही है कि कुछ दिन से मुझे बहुत तेज बुखार और खांसी आ रही है, लेकिन मेरा बुखार तो ठीक हो गया पर खांसी अभी तक नहीं ठीक हुई है। अबे ठंडी ठंडी कोल्ड ड्रिंक पी ले, खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। अब कोल्ड ड्रिंक पी के तो नहीं, मगर मैं एक ऐसी चीज बनाऊंगा जिसको पी के जरूर सही हो जाऊंगा। जिसके लिए मुझे लेना है तेज पत्ता, और ये तेज पत्ता आप यहाँ से मंगा सकते हो। उसके बाद लौंग और इलायची को अच्छे से पीसना है। बाकी